नमस्कार। मैं डॉक्टर सतीश शर्मा, DHMS। हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज का सवाल है, ज़ुकाम नज़ला का उपचार क्या है। तो ज़ुकाम बार बार होना, नज़ला की शिकायत रहना, बहुत ज़्यादा छींकें आना, नाक से पानी आना, आँख से पानी आना, गले में खराश रहना, सिर में भारीपन बने रहना, तो ये नज़ला की शिकायत होती है। साइनस की प्रॉब्लम हो सकती है, नाक बंद होने लगता है। तो मेनली साइनस की या नज़ला की प्रॉब्लम, ज़ुकाम बार बार होने की प्रवृत्ति जो रहती है, गलत खान पान की वजह से हो सकती है। ज़्यादा फास्ट फूड, तली फली चीज़ें खाने की वजह से, या फिर धूल मिट्टी से एलर्जी के कारण हो सकती है। थोड़ा सा भी धूल उठी और छींकें आनी शुरू हो गई, या मौसम के बदलाव की वजह से भी ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रही है। नाक की हड्डी बढ़ जाने के कारण नाक बंद रहता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, छींकें आती हैं। तो इसके लिए आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया होम्योपैथिक दवा बता रहा हूँ। दवा का नाम है नज़ला किलर प्लस BC5। ये टैक्टिस इंडिया का गवर्नमेंट अप्रूव्ड फॉर्मुलेशन है और दवा कोम्बो पैक में रहती है। इसमें 2 तरह का दवा रहता है। पीने के लिए नज़ला किलर ड्रॉप्स, जिसकी 20-20 बूंद दवा की 1 कप पानी के अंदर मिलाकर दिन में 4 बार पीना होता है। और इसके साथ बायोकेमिक नंबर 5 की टैबलेट होती है, जो 4-4 गोली दिन में 3 बार चूसनी होती है। दवा को बीमारी के आधार पर कम से कम 2-3 महीना जरूर लेना चाहिए। दवा के साथ खुशबू वाली चीज़ें नहीं लेनी है, जैसे कच्चा प्याज, कच्चा लहसुन, इलायची, सौंफ, हींग, कॉफ़ी, या बहुत ज़्यादा ठंडा और खट्टा ना लें। अधिक जानकारी के लिए कंपनी की वेबसाइट www.tactis.in या कंपनी का कॉन्टैक्ट नंबर भी नोट कर सकते हैं, 8285-742-000। और आप लोगों की सुविधा के लिए कंपनी का लिंक और कॉन्टैक्ट नंबर कमेंट में भी दे रहा हूँ। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।